Now let's see again address calculation in tridiagonal matrix in column measure order. Okay. So see, difference is how these element will store in one dimension array if I am following column measure order. So simple. For example, this is array. One-dimension array, even any type of matrix, multi-dimension matrix, two-dimension matrix, all the matrix will store in one-dimension array in computer memory. So you know this is column measure order because if we are going to give the majority to the column of this matrix of tridiagonal matrix, okay, the column measure order mein hum pehle is tridiagonal elements mein, for example, suppose these are ye koi elements nahi hai. अगर मेरे रो में अगर ट्राई डायगोनल मैट्रिक्स है, दीज आर एज्यूम कि हमारे पास एलिमेंट्स नहीं है, तो हमारे एलिमेंट्स कौन कौन बच गए, ये वाले फर्स्ट कॉलम हो गए, फिर दिस वन इज नेक्स्ट कॉलम, फिर दिस वन इज नेक्स्ट कॉलम, फिर दिस वन इज नेक्स्ट कॉलम, दिस इज कॉलम एंड दिस इज दिस कॉलम एंड दिस इज दिस कॉलम, द ऑर्डर इज दिस वन. तो फर्स्ट लेट मी राइट ईच कॉलम बाई कॉलम. So 1-1 and what is this next one? 2-1. 1-1 and 2-1. 1-1 and 2-1 is the first column, next second column I am going to write. 1-2, 2-2, 3-2. Second column, 2-3, 3-3, 4-3, next column, 3-4. 4-4, 5-4, next 4-5, 5-5, 6-5, this one, 5-6, 6-6, 7-6, this is last, second last column, and this one is 7-6 and 7-7 is the last column. The total number of columns are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 columns are there, you know, 7 by 7 matrix is there. So this is the difference from row measure order. The row measure order mein humne dekha tha 1, 1 and 2, 1 nahi tha. 1, 1 and 1, 2 tha, but here is 2, 1. Because we are going to give the majority to column due to this column measure order. Now, for example, suppose this is the base address of this 1000. Address is 1000 and this is 1002, 1004, okay, and 4, 6, 8 and this is 10, 12, 14, 16, huh? And 1022, 6, 6 difference, 6, yes 6, 2, 8 and 10, 30, this is the address of starting block of each column. Okay, so let's see formula kya hai iska, calculate ke pehle kare. So let me take this same elements 6 7. Abhi 6 7 ka 6th aur 7th index ka hum address find karte, iski address dekhte hain kitna aa raha hai. So let's see. So simple idea. हाँ, इसके पहले कितने कॉलम क्रॉस किए, बिकॉज वी आर डूइंग विथ कॉलम मेजर ऑर्डर, डीलिंग विथ कॉलम मेजर ऑर्डर, तो कितने कॉलम क्रॉस किए, 1 2 3 4 5 6 कॉलम. सिक्स कॉलम में तो होना चाहिए मुझे 7 माइनस 1, बट वंस अगेन एक फर्स्ट कॉलम में एक्जैक्टली टू एलिमेंट्स आ देयर. देन अब कितने पर मेरे पास बचे, 1 2 3 4 5. ये 5 आया कैसे, 7 माइनस 2, ठीक है, दिस इज 7 माइनस 2 मीन्स 5 5, और हर कॉलम में कितने एलिमेंट्स हैं, 3 एलिमेंट्स, प्लस इस 7 6 के ऊपर कितने एलिमेंट्स हैं, 0, नो एलिमेंट्स. बी केयरफुल, वी आर टेकिंग द ट्राइडायगोनल मैट्रिक्स एंड ट्राइडायगोनल मैट्रिक्स में दीज आर नॉट नो एलिमेंट्स आर देयर. यू कैन सी हियर, यहाँ पे देख सकते हैं 6 7 के ऊपर कोई एलिमेंट्स नहीं, हमने 5 7 4 7 इसमें मेंशन नहीं किया है, ठीक है, तो इसके पहले 0 एलिमेंट्स, तो दिस इज 0,
and multiplied by 2 and base address is 1000. This is assumption. So 5 3 ja 15 plus 2 17 and 2 ja 34. So 1 not 34. So this is the answer of this index. This is the address of this 6 7th address. So let me convert this calculation in base formula. So what is this? So you know what is this? This is 2 is fixed, as you know, first column. Now tell me one thing, where 5 comes? फाइव कैसे आया? हमने किसका इंडेक्स निकाला था? सिक्स और सेवेंथ का निकाला था. तो इसको हम ऐसे बोलेंगे 7 माइनस 1. ये हमारा पुराना रूल था हम लोग का 7 माइनस 1, क्योंकि माइनस वन इस ये खुद का कॉलम इटसेल्फ कॉलम को हटा दिया माइनस वन और एक और कॉलम हटा दिया मीन्स एक और माइनस वन, इसकी वजह से मेरा 5 आ गया. तो हम कह सकते हैं सपोज दिस इज जे एंड के, तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम के माइनस 2 एंड ईच कॉलम कंटेनिंग 3 एलिमेंट्स प्लस. अब उस कॉलम की बात करें जिस कॉलम में वो हमारा पर्टिकुलर एलिमेंट एग्जिस्ट करता है, तो दिस कॉलम, इस कॉलम में ऊपर देखिए कितने एलिमेंट्स हैं, 0. इट मीन्स 6 और 7 को लेकर एक ऐसा रिलेशन बनाए, मीन्स जे और के को एक ऐसा रिलेशन बनाए कि इस समय आउटपुट 0 आ जाए. 0 कैसे आएगा, मीन्स कोई एलिमेंट नहीं है 0, तो कैसे करेंगे इसमें? हाँ, तो इसके लिए क्या है, जे माइनस के प्लस 1. अगर मैं लिखूँ 6 माइनस 7 प्लस 1, कितना आंसर आएगा? 6 प्लस 1 7 माइनस 7 0. अब मैं पूछूँ आपसे 7 6 के ऊपर कितने एलिमेंट्स हैं? 2 एलिमेंट्स. 7 6 के ऊपर कितने एलिमेंट्स हैं? 2. तो कैसे सेपरेट करेंगे? 7 माइनस 6 प्लस 1, कितना आ गया? 2 एलिमेंट्स. इट मीन्स दिस फॉर्मूला वर्क्स. तो जे माइनस के प्लस 1, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं जे माइनस के प्लस 1, ठीक है? यस. अब इसको हमने क्लोज कर दिया और मल्टीप्लाई बाय साइज ऑफ ईच एलिमेंट्स एंड दिस इज द बेस एड्रेस. बेस एड्रेस प्लस w2, दिस इज द फॉर्मूला फॉर दिस कॉलम मेजरर, ठीक है? हाँ, सेम इसी किसी तरह आप किस फॉर्मूले यहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं. 7 6 हमें इसका एड्रेस चाहिए ना, इसके पहले कितने कॉलम क्रॉस किए? हाँ, फर्स्ट कॉलम में तो 2 एलिमेंट्स हैं, बाकी कितने कॉलम मेरे पास बचे? 1 2 3 4 5. तो 5 कॉलम, हर कॉलम में कितने कितने एलिमेंट्स हैं? ईच कॉलम कंटेनिंग 3 एलिमेंट्स प्लस इस कॉलम में 6 7 के पहले देर इज नो एलिमेंट्स. इट मीन्स देर इज नो एलिमेंट, इट मीन्स 0. तो दिस इज द कैलकुलेशन. तो आप इस एरे रिप्रेजेंटेशन में करने के बाद यू कैन डिराइव द फॉर्मूला ईजली, ठीक है? हाँ, तो दिस इज द फॉर्मूला. फॉर्मूला किसका है? ये जे केथ इंडेक्स का एक मैट्रिक्स है. फॉर एग्जांपल दिस इज ए, इसका क्या है? एड्रेस 5, ठीक है? तो दिस इज द फॉर्मूला. नाउ एक चीज नोटिस करेंगे आप, कर सकते हैं कि दिस इज द फॉर्मूला फॉर कॉलम मेजर ऑर्डर एंड रो मेजर ऑर्डर का फॉर्मूला क्या था? इसके प्रीवियस वीडियो में हम लोग देखा था उसका एड्रेस का फॉर्मूला क्या था? बेस एड्रेस प्लस डब्लू एंड दिस इज टू प्लस यहाँ के था, यहाँ पे जे माइनस 2 इंटू 3, अगेन दिस इज 3 प्लस यहाँ पर देखिए जे है तो यहाँ पर के है तो यहाँ पर जे और यहाँ प्लस. तो दिस वाज द फॉर्मूला फॉर रो मेजर ऑर्डर, सेम जे के एथ इंडेक्स का. तो ये फॉर्मूला, तो आई मीन टू से कि यहाँ पे देखिए एक तरह से ड्यूअलिटी मीन सिंपल यू कैन से कि कन्वर्जन है. जे का के हो गया है, जे का के का जे, जे इज कन्वर्टेड इन जे, K is converted to J and J is converted to K. एक बार आप नोटिस करिए कोई भी मैट्रिक्स का अभी तक हम लोगों ने जो भी एड्रेस कैलकुलेशन के लिए फार्मूला बनाया, रो मेजर और कॉलम मेजर जनरली इंटरचेंज हो रहे हैं.
जे के, रो में जे है तो कॉलम में के हो जाएगा, कॉलम में के है तो रो में जे हो जाएगा। तो जनरली यू कैन सी इन द फॉर्मूला, तो दिस इज द फॉर्मूला फॉर रो मेजर ऑर्डर। ये किसका है? रो मेजर ऑर्डर एंड दिस फॉर्मूला फॉर कॉलम मेजर ऑर्डर। ओके, हाँ, तो इट मीन्स कि अगर कभी एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है तो यू शुड नॉट मग अप दिस फॉर्मूला। सिंपल एक ट्रिवियल मैट्रिक्स ले लीजिए, उस मैट्रिक्स से सिंपल एक फॉर्मूला डराइव करके उस फॉर्मूला पे अपना उस प्रॉब्लम को अप्लाई करके सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। ठीक है।